हे व्हाट्सअप दिस स्क्रीन पॉलीगेम्स और ग्रीन पॉलीगेम्स के चैनल पर फिर से मोस्ट वेलकम। और आज हम लोग बात करने जा रहे हैं यहाँ पर CBG के 18 फायरफ्लाई है मैकेनिकल रेड गेमिंग कीबोर्ड। ठीक है, तो ये आता है बॉक्स BOX बॉक्स। ठीक है, यहाँ पर है कीबोर्ड। मैं इसको टेस्टिंग कर रहा था, अब मैंने रिव्यू का थोड़ा अंदाज चेंज कर दिया, अनबॉक्सिंग खत्म कर दिया, बाढ़ में जाए अनबॉक्सिंग। अब सिंपल इस चीज़ में क्या क्या आता है उस पर बात कर लेते हैं। सबसे पहले आता है ब्रीडेड केबल, दूसरा आता है USB इनपुट, सही है तो आएगा ऑल की एंटी घोस्ट। इसका मतलब है कि अगर इसमें दो लोग खेल रहे हैं साथ में तो घोस्टिंग नहीं होगा, मतलब साथ में प्रॉब्लम नहीं होगा। और यहाँ पर मैकेनिकल की है और टैक्टाइल रिएक्टिव। ठीक है, उतना नहीं, मैं आगे बात करता हूँ। RGB LED है, सही बात है, कॉम्पैक्ट डिजाइन, इसी के लिए मैंने इसे ख़रीदा है। और ये आपका सरफेस मेटल का है, सही बोल रहा बाबा, सही बोल रहा तुम। इधर पीछे आते हैं, ठीक है। और इस पर कुछ हम लोग का दिया हुआ है। यहाँ पर मॉडल नंबर कौन सा हो गया, यहाँ पर सिंपल मॉडल नंबर आपको दिख गया जैसा कि मैंने बताया है। स्टाइल ये हो गया आपका, नंबर ऑफ कीज़ 87 है। और स्विच इसमें जो है ओटेमू की का है, ठीक है। और स्विच का लाइफ है 15 मिलियन और पोलिंग रेट 1000 है। बहुत होता है भाई, एंटी घोस्टिंग तो है ही। और यहाँ पर सारा कुछ है लगभग। और क्या मैं डिटेल में बताऊँ, हाँ मेन इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर इसका वेट है 760 ग्राम, मतलब 760 ग्राम। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, मैं क्यों बता रहा हूँ आगे बताऊँगा। और बाकी सब यही सब फीचर्स है, तो कुछ खास नहीं। बॉक्स सिंपल यही आता है, ठीक है। इसके अंदर कुछ नहीं निकलता, ठीक है। इसका बस प्रोटेक्शन रहेगा और ये रहेगा, और कुछ नहीं रहेगा। तो चलते हैं बॉक्स को करते हैं साइड, इसका कोई मतलब नहीं है, यहाँ पर रखो साइड में। अब आते हैं कीबोर्ड की तरफ। जी हाँ, ये है कीबोर्ड। और जैसा कि ये देख रहे हो, ये इस पर ज़्यादा लाइट है, ठीक है, इस पर कम है, ठीक है। तो मतलब RGB थोड़ा सा कम है, लेकिन अगर आप ले रहे हैं तो आपको पता नहीं चलेगा कि मैंने ऑलरेडी इसका कॉस्मिक वाइट का मैंने और भी मॉडल यूज़ किया हुआ है, तो हमको प्रॉब्लम नहीं है वैसा। और इसमें कोई इंस्ट्रक्शन वगैरह नहीं आता, ये बात ध्यान दीजिएगा। तो आपको यहाँ पर FN की के साथ यहाँ से इसको ऐसे करके चेंज करना पड़ता है सारा की, ठीक है। मैं लाइट ऑफ करके मैं दिखाऊँगा वो चीज़ भी, ठीक है। तो ये भी है इसमें, ठीक है। क्लियर आपको इंस्ट्रक्शन नहीं दिया होगा किससे क्या होता है, सिंपल, ठीक है। अब बात कर लेते हैं कि TKL मतलब ये जो होता है ना, 10 कीलेस कीबोर्ड होता है, ठीक है। यहाँ पर देखो नमपैड नहीं है, तो उससे क्या होता है, मेरे को कॉम्पैक्ट डिज़ाइन मिलता है। मेरे को टेबल में चाहिए था छोटा, मैं 50% वाला कीबोर्ड खोज रहा था, लेकिन यार इसका रेट बहुत ज़्यादा होता है, बहुत ज़्यादा होता है यार। 5000 6000 उसका रेट रहता है, मतलब हमको नहीं समझ में आता है क्यों इतना उसका रेट है। एक मिनट, एक्सपोजर को थोड़ा कम करते हैं, बहुत ज़्यादा हो गया। और दूसरा यहाँ पर आपको यहाँ पर पाम रेस्ट नहीं मिलता है इस कीबोर्ड में, ठीक है। 2000 कीबोर्ड में आपको क्या मिलेगा, समझ रहे हो ना, बस यही दे दे रहा, बहुत है आज के डेट में भाई। और यहाँ पर सिंपल आप माइक्रोफाइबर ऑनलाइन ख़रीद सकते हो, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन के नीचे दे दूँगा। अगर 900 GSM का ले लो तो ज़्यादा बढ़िया है। और इसको मोटा करके यहाँ पर तुम रख लो तो ये पाम रेस्ट का काम हो जाएगा, ठीक है। तो पैसा बच जाएगा यार, थोड़ा महंगा वाला नहीं लेना पड़ेगा तुमको, ठीक है। अब बात करते हैं कि इसका कीबोर्ड का फीलिंग। अब देखो की का साउंड, मैं खामोश हो जाता हूँ, यहाँ से की का साउंड सुनो। और इसमें एक अच्छा चीज़ ये दिया हुआ है, ठीक है। यहाँ पर आप बोलोगे कैप्स लॉक का ये जो की है, अगर आप कैप्स लॉक ऑन करोगे तो यहाँ पर ये नहीं दिखाएगा। जैसे ही कैप्स लॉक ऑन होगा ये हाईलाइट हो जाता है, ठीक है। ये देखो, तो जैसा कि देख सकते हैं कि ये हाईलाइट हो गया, ठीक है, वाइट कलर में ये हाईलाइट होता है। इससे आपको पता चल जाएगा कि कैप्स लॉक आपका ऑन है। ये देखिए ऑफ कर दिया तो मैंने नॉर्मल कलर के जैसा काम कर रहा है, इसको मैं करूँगा तो ये देखो हाईलाइट हो जाता है। ये मुझे कल पता चला यार। तो इसी के लिए मैं यार अब क्या टेस्टिंग का मतलब कुछ अलग कर दिया हूँ, मतलब पहले टेस्ट करो उसके बाद रिव्यू देने में मज़ा आएगा, थोड़ा सा ईजी लगता है, और कोई बात नहीं है। और पाम रेस्ट का मैंने टिप बता ही दिया है कि पाम रेस्ट का यूज़ कर सकते हैं। और ये देखो ये आता है ब्रीडेड केबल के साथ। मैंने इसको पूरा केबल खोला भी नहीं, देखो इस टाइप से मैंने छोड़ के इसके अंदर डाल दिया है इससे, ठीक है। मतलब कोई ज़रूरत नहीं था मेरे को खोलने का। और यहाँ पर USB किस टाइप का आपको मिलता है ये देख लो। गोल्ड प्लेटेड नहीं है, लेकिन टेंशन वाली कोई बात नहीं है। गोल्ड प्लेटेड में हमको लगता है कि और सब कंपनी जो इस बजट रेंज में पेंट करके दे देता होगा भाई। ठीक है, तो उससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। तो कीबोर्ड देखो भाई, अगर नमपैड आप यूज़ नहीं कर रहे हो, ठीक है, नमपैड यूज़ नहीं हो रहा है मेरा उतना ज़्यादा यूज़ नहीं होता, ठीक है। तो सिंपल यार TKL मैंने इसी के लिए, ये छोटा है और बहुत ही सही है, सॉलिड है। और सवाल मेन ज़रूरी, ये देखो मेरा रेड है, मैंने रेड लिया है। मैंने
इससे पहले मैं ब्राउन यूज़ करता था और एक मेरे फ्रेंड के पास ब्लू है, तो तीनों का मैं बताता हूँ डिफरेंस क्या है, ठीक है। तो देखो जो आपका ब्लू होता है ना, ब्लू स्विचेस, वो कट कट बहुत आवाज़ करता है। देखो ये है थोड़ा सा स्मूथ, ठीक है। उसके बाद भी इसमें भी साउंड है, ऐसा नहीं कि इसमें साउंड नहीं है, इसमें भी साउंड है, लेकिन उसमें क्लिक क्लिक करके कुछ ज़्यादा साउंड आता है। जैसे कि आप कहीं जाओगे सरकारी मतलब जहाँ पर वो लोग टाइपिंग करता है, या रेलवे स्टेशन में जाओगे वहाँ पर देखते हो वहाँ पर टीवीएस का कीबोर्ड कैसे आवाज़ करता है, कट कट कट, तो उस टाइप का उसका फीलिंग आता है। तो मैंने वो प्रीफर नहीं किया अपने लिए, क्योंकि गेमिंग के लिए मेरे को ऐसा लगता है कि रेड स्विच ही बेस्ट होता है। और क्यों बेस्ट होता है इसके ऊपर मैं बताता हूँ, रीज़न बेस्ट क्यों होता है। देखो अगर ब्लू लोगे ना यार, तो तुम अगर यूज़ करोगे तो घर में आवाज़ जाएगा, ठीक है। कट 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 बेटा, रात को भी कट कट आवाज़ आ रहा है, सुबह दिन, इस बात को समझ रहे हो ना मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ। और इसमें है ना कि इसमें उतना आवाज़ नहीं करता, ठीक है, एकदम मस्त स्मूथ चलता है और फीलिंग आपको मैकेनिकल का मिल जाता है, ठीक है। तो ये होता है रेड स्विच, ठीक है। और इसका बीच का एक आता है रेड, और आपका ब्लू का बीच का एक आता है ब्राउन स्विचेस, तो उसमें हल्का टैक्टाइल फील होता है, वो भी मज़ा आता है। उसका भी मैंने यूज़ किया, वो भी मस्त कीबोर्ड होता है, तो उसका भी मैं लिंक डिस्क्रिप्शन के नीचे दे दूंगा। और मैंने उसको ऑलरेडी वीडियो बना के रखा हो यार, उसको मैंने समोसा नहीं खा करके ख़रीदा था, मतलब पैसे बचा के, तो ऐसा भी तुम कर सकते हो, जैसा कि और सब लोग को याद होगा, ठीक है। और कुछ छूट रहा है तो नहीं, बाकी ये देखो ऊपर से कुछ इसका ऐसा लुक है, मतलब यार एकदम स्लिम फिट बेस्ट कीबोर्ड मेरे को लगा। ये मेरे तरफ से ओके है इस प्राइस रेंज में, ठीक है, 2000 समथिंग 2500 के अंदर में, ठीक है। अगर यार देखो मैं एक बात बोलूँगा, अगर थोड़ा सा रुक सकते हो तो रुक के यही कीबोर्ड ले लो यार, बजट बना करके। जो मज़ा मैकेनिकल में है ना, वो सिंपल इस की पे नहीं आएगा, ठीक है। हालांकि ये स्टील सीरीज़ का है, लेकिन इसमें ये थोड़ा सा वैसा, इस पर तो थोड़ा सा फील आ भी जाता है, ठीक है। तो नॉर्मल जो कीबोर्ड होता है ना, मैं दिखाता हूँ, एक मिनट। ओह भाई साहब, क्या क्या गिर गया। ये देखो, ये भी एक अपने टाइम का गेमिंग के नाम पे चलता था, हाँ, डेजर्ट ईगल, हाँ, कौन सा कंपनी का, ड्रैगन वॉर का, ठीक है। इसका की देखो, इसका स्पेस तो साला बहुत भारी लग रहा है। ये देखो इसका आवाज़, मतलब एक बार यार इस पे आ गए तुम, तो इधर जाने का मन नहीं करेगा समझ गए। तो और सिंपल ये देखिए, TKL जो हो गया, ये यहाँ से यहाँ तक का ही साइज़ रहता है। लेकिन ये देखो नॉर्मल जो कीबोर्ड, अगर हम इसको यहाँ से इसको मेज़र करते हैं, ठीक है, तो ये देखो कितना एक्स्ट्रा हो जा रहा है, ठीक है। तो ये कभी कभी मेरे लैपटॉप बैग में हटता नहीं यार। तो ये देखो, ये एकदम पूरा लैपटॉप के साइज़ का ही दिख रहा है, ठीक है। तो ये कॉम्पैक्ट है, और सबसे इम्पोर्टेंट इसका वेट है 760 ग्राम, मान लो 2 ग्राम से कुछ उखड़ नहीं जाता है, तो 2 ग्राम बढ़ा के चल दो, धूल मिट्टी का, ठीक है। तो साइज़ कंपैरिजन कुछ ऐसा है। आई होप ये वीडियो अच्छा लगा हो। अगर कुछ छूट गया हो यार तो कमेंट कर लेना, पूछ लेना कमेंट करके, कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्या कि यार छूट ही जाता है कुछ ना कुछ। तो मेरे तरफ से ओके है, रिव्यू में एकदम बेस्ट हुआ भाई, क्या कि मैंने बहुत सा रिसर्च करके लिया है। और जल्दी ही इसका हेडसेट के ऊपर भी वीडियो आने वाला है, ये भी बहुत टाइम से टेस्टिंग पे चल रहा है। और ये देखो लैपटॉप का अडेप्टर, इसके ऊपर भी वीडियो जल्दी आएगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय भाई लोग। और इधर देखो, ये है मेरा डॉगू, सो रहा है मस्त। तो लाइक कर दीजिए, इसी बात पे समझ में आया, लाइक कर दीजिए, लाइक। हे कुछ तो बोलो, सोने दो इसे।